प्यारे छात्रों, फिर से एक बार स्वागत है आपका अपना डिजिटल लर्निंग प्लेटफॉर्म प्रूडेंस कोचिंग इंग्लिश क्लास में। आज हम पढ़ेंगे आई नो व्हाई द केज्ड बर्ड सिंग्स। इस पोएम का दूसरा नाम है केज्ड बर्ड्स। इस पोएम को लिखा है माया एंजेलो ने। माया एंजेलो एक अफ्रीकन अमेरिकन कवि है जो अमेरिका में रहते थे और उनको बहुत ऑपरेशन और टॉर्चर को सहन करना पड़ा था। ये पोएम आज हम लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे और इसका पूरा एक्सप्लेनेशन हिंदी में होगा। वर्ड नोट समरी सब कुछ आपको एक जगह पर ही मिल जाएगा। इस पोएम में जैसा कि आप पिक्चर में देख सकते हैं, दो पक्षी के बारे में बात किया गया है। एक तो है पिंजरे में बंद पक्षी जो अफ्रीकन अमेरिकन आदमी को और सारे मनुष्यों को दर्शाता है, और अमेरिका में रहने वाला वाइट अमेरिकन का रिप्रेजेंटेटिव यहाँ पर ये एक वाइट पक्षी है जो अपना मर्जी से कुछ भी कर सकता है। लेकिन अफ्रीकन अमेरिकन और ब्लैक अमेरिकन वाले जो लोग अमेरिका में रहते हैं उनका स्वतंत्रता पर बंदी से लगा होता है। वो अपना मर्जी से कोई भी काम नहीं कर सकते हैं। तो चलिए ये पोएम पढ़ते हैं और समझते हैं। पोएम को समझने से पहले माया एंजेलो को लाइफ को समझना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि इस पोएम में माया एंजेलो का जो लाइफ स्ट्रगल है वो सारा रिफ्लेक्ट होता है। एक प्रशंसित अमेरिकी कवि, कथाकार, कार्यकर्ता और आत्मकथाकार माया एंजेलो का जन्म 4 अप्रैल 1928 को सेंट लुइस मिसौरी में मार्कराइट जॉनसन के नाम से हुआ था। वे सबसे महान नागरिक अधिकार कार्यकर्ता में से एक थे। माया एंजेलो हॉलीवुड की पहली महिला निर्देशक थे, लेकिन सबसे अधिक लेखक, संपादक, निबंधकार, नाट्यकार के रूप से ही वे प्रसिद्ध थे। एंजेला का सबसे प्रसिद्ध वाला काम था उनका लिखी हुई कविता आई नो व्हाई द केज बर्ड सिंग्स, जो 1969 में लिखी गई थी। ये पोएम इस पोएट माया एंजेलो के लाइफ के बहुत सारे किस्से को दर्शाता है। मात्र 3 वर्ष की आयु में और 3 वर्ष की समय में ये पोएट का पेरेंट्स जो थे वो सारे अलग हो जाते हैं। उसके बाद वे अपना भाई के साथ अपने नानी के पास रहने लगते हैं दक्षिण अमेरिका के शहर में। वो शहर जहाँ पर सारे वाइट अमेरिकन्स रहते थे। तो वो एक ब्लैक अमेरिकन फैमिली से बिलोंग करते थे ये पोएट माया एंजेलो, इसलिए बहुत सारे वाइट अमेरिकन प्रतिवेशी जो थे उनका ताने सुनना पड़ता था और उनका सारा टॉर्चर ऑपरेशन भी सहना पड़ता था ये माया एंजेलो को। आपको ये जानकर बहुत हैरानी होगा कि माया एंजेलो को केवल मात्र 7 साल की उम्र में बलात्कार किया गया, जो बलात्कार उनको एक बहुत सदमे में ले जाता है और 5 साल तक वो बात करने के भी अवस्था में नहीं रहते थे। वो मूक पर्सन यानी डम्ब वुमन बन जाती है। उसके बाद उनका ट्रीटमेंट होता है और लिटरेचर के बारे में उनका जो प्यार था और अपना कोशिश के दौरान वो इस ट्रोमा से बाहर निकल के आते हैं और खुद की कोशिश से वो फ्रेंच, स्पेनिश, इटाली जैसे बहुत सारे पश्चिमी भाषा भी रप्त कर लेती है। उसका शादी एक नाविक से हो जाता है। मात्र 16 साल की उम्र में वो माँ बन जाती है और उनके ऊपर बहुत सारा जिम्मेदारी आ पड़ती है। तो उसके बाद वो अपने आप को एक केज्ड बर्ड की तरह सोचने लगती है और उनका ये थिंकिंग इस पोएम में रिफ्लेक्ट हुआ है पूरी तरह। जो पिंजरे में बंद पक्षी होता है वो अपनी मर्जी से कुछ भी नहीं कर सकता, उसके पास स्वतंत्रता वाली कोई चीज़ ही नहीं होता है। तो ये पोएट के लाइफ में भी उस वक्त स्वतंत्रता यानी अपना फ्रीडम
जैसा कोई चीज़ नहीं था। तो इसलिए उनका जो लाइफ था वो ऑटोबायोग्राफी के रूप में ये पोएट लिखती है। आई नो व्हाई द केज्ड बर्ड सिंग्स बाय माया एंजेलो। अब हम लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन पढ़ेंगे। First stanza. A free bird leaps on the back of the wind and floats downstream till the current ends and dips his wing in the orange sun rays and dares to claim the sky. ये स्टैंजा बहुत अच्छी तरह से समझने के लिए हमको इनका शब्दार्थ समझना बहुत ही उचित है। तो यहाँ पर पहला शब्द है फ्री बर्ड। फ्री बर्ड एक वाइट अमेरिकन मतलब कि श्वेत अमेरिकी को दर्शाता है जो पूरी तरह से स्वतंत्र होता है। दूसरा शब्द है लिप। लिप्स मतलब क्या है? जमीन से मुक्त हो जाना। ऑन द बैक ऑफ द विंड, यह हवा की धारा की दिशा में उड़ता है वो पक्षी। फ्लोट्स डाउनस्ट्रीम टिल द करंट एंड्स, यह नीचे की ओर तैरता है जहां धारा की धारा समाप्त होती है और हवा शांत होती है। डाउनस्ट्रीम का मतलब है धारा के मुहाने की ओर। करंट मतलब हवा का प्रवाह। डीप मतलब विसर्जित करना और डूबना। डेयर्स टू क्लेम द स्काई, इसका मतलब है पक्षी पूरे आकाश पर अपना अधिकार प्रकट करता है। तो यहाँ पर जो पहला स्टैंजा है, इस पहला स्टैंजा में पोएट ये कहते हैं कि ये पूरा स्टैंजा एक वाइट अमेरिकी के लिए लिखा गया है, जहाँ पर पोएटेस ये बता रहे हैं कि वो पक्षी जो अपने आप को स्वतंत्र मानता है वो हवा की रुख से किसी भी ओर जा सकता है, वो अपना मनचाही दिशा चुन सकता है। और जो नारंगी रंग है सूरज का, उस सूरज का नारंगी रंग मतलब कि सूरज की पहली किरण के साथ ही वो आकाश में उड़ सकता है और पूरा आसमान को अपना बना सकता है। ये पहला स्टैंजा वाइट अमेरिकन पीपल के लिए है, जहाँ पर पोएटेस ये बता रही है कि वो सारे वाइट अमेरिकन पर्सन्स जो होते हैं वो अपने मनचाहा काम जब चाहे जहाँ चाहे कर सकते हैं। वो लोग पूरी तरह स्वतंत्र होते हैं और अपना सारा काम खुद ही निपटा सकते हैं किसी के रोक टोक के बिना, और सारे दुनिया को अपना बताने की जुर्रत भी वो लोग कर सकते हैं। तो ये था पहला भाग का एक्सप्लेनेशन। अब हम दूसरा स्टैंजा पढ़ेंगे और उसका वर्ड मीनिंग भी जानेंगे। Second stanza. But a bird that stalks down his narrow cage can seldom see through his bars of rage. His wings are clipped and his feet are tied, so he opens his throat to sing. चलिए शब्दार्थ को समझते हैं। चॉक्स मतलब बहुत कम जगह में चलता है। नैरो केज मतलब एक ऐसी जगह जहां बहुत कम आज़ादी है। सेल्डम मुश्किल से। बार्स ये पिंजरे की सलाखों को संदर्भित करता है। रेज मतलब रोज। क्लिप मतलब काटा गया। चलिए समझते हैं सेकेंड स्टैंजा की वर्ड मीनिंग और इनर मीनिंग को। ये सेकेंड स्टैंजा ब्लैक अमेरिकी लोगों का कंडीशन को रिप्रेजेंट करता है। यहाँ पर पोएटेस ये बताती है कि एक ऐसा भी पक्षी है जो अपना बहुत छोटा सा पिंजरे में कैद होता है और उस पिंजरे के अंदर गुस्से से भरा होता है और इस पिंजरे में इधर से उधर जाने की कोशिश करता है। उसका पर सारे छाट दिए जाते हैं और उसका पैर बांध दिए जाते हैं ताकि वो पिंजरे से भी कभी बाहर भी आए तो उसको स्वतंत्रता कभी भी मिल ना पाए, वो आसमान में उड़ ना पाए कभी भी। तो इस तरह से बेबस लाचार वो पक्षी अपना पिंजरे में कैद रहता है और वो अपना प्रोटेस्ट जारी रखता है। लेकिन प्रोटेस्ट करना है किस तरह से वो प्रोटेस्ट करता है? वो गाना गाता है, अपना जो दर्द है वो गाना के जरिए बयां करता है। मतलब कि वो अपना आवाज़ के जरिए अपना प्रोटेस्ट लोगों तक पहुंचना चाहता है। तो ये स्टैंजा जो है वो ब्लैक अमेरिकी लोगों का बहुत बेबस और लाचार कंडीशन को दर्शाता है, जहां पर वाइट लोगों और वाइट अमेरिकन लोगों ने उनके ऊपर अत्याचार करते ही रहता है, उनको ऑप्रेस कहता रहता है, पर उनको सारे ये अत्याचार
सहन करना पड़ता है और वो चाहे भी तो कुछ नहीं कर सकते। अपना आवाज़ उठाते तो भी है, लेकिन उसको दबाया जाता है। उन लोगों को कभी भी स्वतंत्रता मिल नहीं पाता है। Third stanza. The caged bird sings with a fearful thrill of things unknown, but longed for still, and his tune is heard on the distant hill. For the caged bird sings of freedom. चलिए वर्ड मीनिंग को समझते हैं। थ्रिल मतलब हिलता हुआ, थिंग्स अननोन मतलब वे चीज़ें जिन्हें पिंजरे में बंद पक्षी ने कभी नहीं देखा, बट स्टिल पिंजरे में बंद पक्षी अभी भी स्वतंत्रता के लिए तरसता है। ट्यून मतलब गाने की आवाज़, डिस्टेंट मतलब दूर और व्यापक। चलिए एक्सप्लेनेशन को समझते हैं। इस स्टैंजा में पोएटेस ये कहती है कि पिंजरे में बंद पक्षी बहुत डरा हुआ सहमा हुआ सा है, जो बाहर की दुनिया के बारे में कोई भी चीज़ नहीं जानता हो और इसका दिल में अभी भी स्वतंत्रता के लिए कोई आस रहता है। उसको अभी भी ये लगता है कि वो स्वतंत्र हो सकता है, तो वो डरा होने के वजह से इतना ज़ोर ज़ोर से चिल्लाता रहता है कि उसका ये आवाज़ बहुत दूर दूर तक सुनाई पड़ता है और उसका आवाज़ से फ्रीडम या स्वतंत्रता मिलने वाला जो हैबिट है और उसका जो कोशिश है उसको सुनाई पड़ता है। सभी लोगों के अंदर स्वतंत्रता वाली फीलिंग्स भी आता रहता है। Fourth stanza. The free bird thinks of another breeze, and the trade wind soft through the sighing trees, and the fat worms waiting on a dawn bright lawn, and he names the sky his own. Word notes. Another breeze का मतलब है दूसरी उड़ान के लिए हवा का एक और प्रवाह। ट्रेड विंड का मतलब है हर समय भूमध्य रेखा की ओर और फिर पश्चिम की ओर चलने वाली तेज हवाएं। साइंग का मतलब है कराहना। यहाँ इसका उपयोग उस ध्वनि के लिए किया गया है जो पेड़ तब उत्पन्न करते हैं जब हवाएं उनके पत्तों से गुजरती है। इस स्टैंजा में पोएट ये कहते हैं कि जो फ्री बर्ड होता है वो और एक हवा के लिए इंतज़ार करता रहता है। मतलब कि जो फ्री बर्ड है उसका सोच बहुत आगे निकल जाता है, जिससे उसका जीवन में उन्नति करने की इच्छा प्रबल हो जाता है और वो सारी छोटी छोटी परेशानियों से ऊपर उठ जाता है और अपना ज़िंदगी में वो सारे उलझन से दूर हो जाता है और अपना जीवन के मज़ा लेते रहता है। और ये जो पक्षी होता है फ्री बर्ड, वो हवा में झूमता रहता है, हवा में झूलते हुए पेड़ पे चढ़ते रहते हैं, जिससे उसको बहुत आराम मिलता है। वो सुबह की पहली किरण में जब ब्राइट लॉन पे पहुंचता है तो उसका पसंदीदा फैट वर्म्स उसको मिल जाता है और ये फ्री बर्ड सारे आसमान को अपना मुट्ठी में करना चाहता है और सारे आसमान को अपना कहता रहता है। तो इस स्टैंजा में पोएटेस वाइट अमेरिकन लोगों के सोच को कहा है, जो छोटे छोटे जीवन के परेशानियों से उलझे हुए नहीं रहते हैं और जिनका सोच बहुत ऊपर उठ जाता है। वो सारे छोटी परेशानियों से ऊपर उठकर कुछ लाइफ में बड़ा करने की सोच सकता है। वो अपना जीवन का भरपूर मज़ा लेते रहते हैं, अपना पसंदीदा खाना खा सकते हैं, अपना पसंदीदा काम चैन और सुकून से करते रहते हैं और पूरा दुनिया को अपना मुट्ठी में करने की चाहत भी रखते हैं। Fifth stanza. But a caged bird stands on the grave of dreams. His shadow shouts on a nightmare scream. His wings are clipped and his feet are tied, so he opens his
थ्रोट टू सिंग। वन नोट्स, ग्रेव ऑफ ड्रीम्स, कारावास एक ऐसी जगह है जहां सभी सपने, आकांक्षाएं, इच्छाएं और महत्वाकांक्षाएं दफन हो जाती है। पिंजरे में बंद पक्षी की चिंता में भी यही बात लागू की जा सकती है। नाइटमेयर एक सपना जो किसी को नींद के दौरान डराता है। स्क्रीम्स डर के मारे चिल्लाता है। इस फिफ्थ स्टैंजा में पोएटेस ये कहती है, पर वो जो पिंजरे में बंद पक्षी होता है उसका सोच बहुत छोटी पड़ जाता है और वो अपना स्वप्न के कबर में खड़ा होता है। वो उसको रात में भी अच्छी तरह से नींद नहीं आती है, वो हमेशा बेचैन रहता है। रात में डरावना सपना देखने के बाद डर के मारे वो चिल्लाता रहता है। उसका सारे पंख कटे हुए होता है, उसका पैर बांधा हुआ होता है, तो उसका कंडीशन बहुत ही खराब और बदतर होता जाता है। उसका जीवन में जिंदा रहने की चाहत भी खत्म होने पर कगार पे आ जाता है। उसको सिर्फ एक ही काम करना आता है, अपना जो ये बेबस और लाचार कंडीशन है वो अपने ज़ुबान से कहता रहता है। मतलब यहाँ पर जो केज बर्ड है, इसी तरह से जो ऑप्रेस्ड ब्लैक अमेरिकी लोग होते हैं उस लोगों का भी कंडीशन इतना ख़राब हो जाता है कि ज़िंदगी में ज़िंदा रहना भी उनके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। Sixth stanza. The caged bird sings with a fearful trill of things unknown, but longed for still, and his tune is heard on the distant hill, for the caged bird sings of freedom. Students, अगर आप सही तरीके से देखोगे तो आपको पता चलेगा थर्ड स्टैंजा यहाँ पर सिक्स स्टैंजा में रिपीट हुआ है। पोएटेस इस स्टैंजा को रिपीट करने की ये वजह रखती है कि ब्लैक अमेरिकन लोगों का जो ऑप्रेस्ड स्टेट है, उनका जो बेबस लचर कंडीशन है, उसको बयां करने के लिए उनके ऊपर हुए सारे टॉर्चर को आपके सामने लाने के लिए ये पोएट अपना जो बात है उनको एम्फेसाइज करते हुए इस स्टैंजा को रिपीट करते हैं। इस स्टैंजा में पोएटेस ये कहती है कि पिंजरे में बंद पक्षी डरा हुआ सा, सहमा हुआ सा रहता है और वो अपने डर की वजह से चिल्लाता रहता है। वो इतना ज़ोर ज़ोर से चिल्लाता रहता है कि उसका ये आवाज़ बहुत दूर तक सुनाई पड़ता है और उसको अपना फ्रीडम के लिए जो थिंकिंग है वो सारे उसके दिल में ही दफन हो जाता है। तो इस पोएम से हमें ये पता चलते हैं कि ब्लैक अमेरिकी लोगों पर वाइट अमेरिकी लोगों का बहुत ज़्यादा प्रभाव रहता है। ब्लैक अमेरिकी लोग चाहने पर भी कुछ अपना ढंग से नहीं कर सकते हैं। स्वतंत्रता वाली जो फीलिंग्स है उसको भी उन लोगों को दबा के रखना पड़ता है। समरी ऑफ द पोएम। केज्ड बर्ड और आई नो व्हाई द केज्ड बर्ड सिंग्स एक अविश्वसनीय रूप से महत्वपूर्ण कविता है जिसमें कवि दो अलग अलग पक्षियों के अनुभव का वर्णन करता है। एक है फ्री बर्ड और एक है केज्ड बर्ड। यहाँ फ्री बर्ड सफ़ेद अमेरिकियों का प्रतिनिधित्व करता है जबकि केज्ड बर्ड अफ्रीकी अमेरिकियों का प्रतिनिधित्व करता है। फ्री बर्ड हवा धाराओं के चारों ओर उड़ता रहता है जिससे कि आकाश उनके लिए है। दूसरी तरफ केज बर्ड मुश्किल से अपनी जेल में जा सकते हैं। ये क्रोधित और निराश हुए रहते हैं हर वक्त। इसके पंख काटा गया है और इसके पैर एक साथ बंधे हैं। ये उन चीज़ों से भी डरते हैं जिसे कि ये कभी जानते ही नहीं थे। ये अपनी स्वतंत्रता और हर किसी के लिए गाता है, यहाँ तक कि बहुत दूर भी इनका गीत सुन सकता है। हर समय फ्री बर्ड हवा पर केंद्रित है। पेड़ों को लगता है वे खाने की योजना बना रहा है। एक बार स्पीकर इस तथ्य को दोहराता है कि पक्षियों को लगता है कि ये आकाश का मालिक है। कविता एक बार फिर से गायन पक्षी के साथ समाप्त होती है क्योंकि कवि पूरी तरह से तीसरे स्टैंजा को दोहराता है। हमसे जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। छात्रों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब कीजिए,
लाइक और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि आपको और भी मज़ेदार कंटेंट मिल पाए। बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, इससे सारे लेटेस्ट अपडेट आपको मिलते रहेगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग स्टूडेंट्स, हैव ए नाइस डे, गुड बाय।